राम राम दोस्तों, एक और नई वीडियो में स्वागत है। मेरा नाम है जनक और अभी हमारे जो कमरा था पैनल बोर्ड रखते हैं जो हम मोटर चलाते हैं अपनी वाली खेतों में, तो उसके लिए ये दूसरा कमरा कर रहे हैं। इसमें अब है ना मिट्टी भर रहे कमरे के अंदर। अब है ना यहाँ पे लाने, जिसको यहाँ से ट्रैक्टर घुमा के यहाँ से आएगा ट्रैक्टर और यहाँ पे डालेगा। जाके फिर यहाँ से रिलीज लगेगा यहाँ पे। हो रहा कमरा जहाँ पे हम डाल रहे हैं मिट्टी, और यहाँ पे एक बड़ी सी बोट है, ये देख सकते हो। ये जो नदी आ रही है ये माही नदी है।